दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक वायरलेस माइक जिसका नाम है K8। मैंने ये फ्लिपकार्ट से मंगवाया है। इसको ओपन कर लेते हैं। इसमें एक ये वायरलेस माइक निकलता है, एक ये इसमें OTG रिसीवर है। इसके अलावा इस बॉक्स में चार्जिंग केबल मिलती है। एक ये यूज़र मैनुअल है जो इंग्लिश और चाइनीज़ में दोनों में है। इस रिसीवर को यूज़ करना बहुत आसान है। इसे बस मोबाइल के साथ इस तरह से कनेक्ट करते हैं और जो इसका माइक है, इसका पावर बटन ऑन कर देने से ये ग्रीन कलर की बत्ती जलने लगती है। इसी तरह से इसके रिसीवर में भी एक रेड कलर की बत्ती जलती है। ये दोनों अब कनेक्ट हो चुके हैं। बस इसे आपको अपने कॉलर पर लगाना है और कैमरा ऐप को ओपन करके डायरेक्टली आप अपने वीडियोज़ रिकॉर्डिंग के लिए जाते हैं और इस माइक को डायरेक्टली आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कुछ मोबाइल के बारे में बताया गया है। ओप्पो और वीवो के लिए इसमें अलग से आपको OTG ऐप सर्च करना पड़ेगा। मेरे पास रेडमी मोबाइल है जिसमें किसी भी तरह की सर्चिंग की ज़रूरत नहीं है, बस ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है। जैसे ही आप ये OTG रिसीवर इसके साथ अटैच करते हैं ये कनेक्ट हो जाता है। इसके बाद आप अपने वीडियोस ब्लॉगिंग के लिए बना सकते हैं।